सो गाइस मैं पहुंच गया हूं अभी गोवा। और मेरी ट्रेन जो थी वो 2 घंटे लेट हो गई थी, तो 8:30 बज गए पहुंचने में यहाँ पे। और सफ़र इतना हसीन था, मैं क्या बताऊं आपको, इतना ब्यूटीफुल जो नज़ारे थे वहाँ के आपको मैं दिखाऊंगा इस वीडियो में। आगे स्किप मत करना बिल्कुल भी, और ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं करूँगा। बहुत यही समझ लो आप 2% मैंने रिकॉर्ड किया है सिर्फ जो मैंने देखा, और बाकी जो मैंने देखा वो मैं कर ही नहीं पाया क्योंकि मैं देखता रह गया उन सीन्स को। बहुत ही प्यारे सीन थे वहाँ पे। अगर आप कभी फ़्लाइट लेते हैं तो एक बार ये सोचें कि मैं अगर ट्रेन से जाऊँ तो क्या क्या देख सकता हूँ। आप ज़रा इस वीडियो को ज़रा देख लेना, उसके बाद आप सोचना कि आपको एक तरफ का फ़्लाइट लेना चाहिए, एक तरफ से आपको ट्रेन से ही सफ़र एक बार कर लेना चाहिए। भले से 30 घंटे लगते हैं पर इतने अच्छे नज़ारे हैं, मज़ा आ जाएगा। तो मैं पहुंच चुका हूं फ़िलहाल। आगे जो व्लॉग्स आपको मिलेंगे, जो डिटेल्स होंगे, मैं आपको हर वीडियो देता रहूँगा। तो सब्सक्राइब नहीं किया अगर चैनल को तो कर लेना सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस कर देना और लाइक कर देना वीडियो को। बहुत मेहनत लगती है बनाने में। तो चलो आप पहले वीडियो देख लो, फिर आगे मिलते हैं। और बहुत सारी ढेरों सारी वीडियोज़ आने वाली हैं, तो चलो लेट्स गो।